दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगा अनबॉक्सिंग ऑफ PS4 स्लिम। PS4 और PS4 स्लिम में ज़्यादा अंतर नहीं है, दोनों एक जैसे ही हैं। स्लिम में थोड़ी अच्छी ग्राफिक्स आती है और थोड़ा ज़्यादा वेट। मैं आपको रिकमेंड करूँगा अगर आप चूज़ करने वाले तो आप स्लिम ही चूज़ करें। इधर ये 3 गेम हमें दिए हुए हैं, गॉड ऑफ वार रिमास्टर्ड, अनचार्टेड लास्ट वर्जन एंड हॉरिजन ज़ीरो डाउन। ये तीनों गेम इसके अंदर मिलेंगे। इन तीनों की आपको सीडीज़ मिलेंगी इसके अंदर। जो ये आपको आइकन दिख रहा है ये है PS कार्ड का आइकन, इससे आप ऑनलाइन गेमिंग कर सकते हैं। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं PS4। ये बॉक्स थोड़ा टीयर्ड हो गया क्योंकि इनसे गिर गया था। चलो मैं आपको अनबॉक्सिंग अच्छे से दिखा दूंगा। आप यहाँ जैसे देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ वार्निंग्स लिखी हुई हैं जो PS4 के साथ आपको अवॉइड करनी होंगी। अपना PS4 स्लिम अनबॉक्स करते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से डिज़ाइन है। पहली चीज़ जो हमारी आती है वो है PS4 का कंट्रोलर। काफ़ी अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया गया है इसे। ये PS2 और PS3 कंट्रोलर से काफ़ी मिलता जुलता है। दूसरी चीज़ जो हमारी आती है वो है बिल, इंस्ट्रक्शन बुक और एक चीज़ और है इंस्ट्रक्शन बुक। ये 2 इंस्ट्रक्शन बुक है और एक बिल है। तीसरी चीज़ जो हमारी आती है वो है हमारा हेडसेट। चलिए और देखते हैं और क्या है इसमें। चौथी चीज़ जो हमारी आती है इसमें 2 चीज़ें हैं। पहला है हमारे HDMI केबल जो हमारे को PS4 में लगानी है, और दूसरी हमारी पावर केबल। ये दोनों ही आपको PS4 को स्टार्ट करने के लिए चाहिए होंगे। अब हमारी बारी है PS4 स्लिम को अनबॉक्स करने की। वैसे हमारी पहली वीडियो है, हमारे चैनल का नाम है गेमिंग वर्ल्ड। वीडियो क्वालिटी अभी थोड़ी डाउन होगी क्योंकि अभी हमारी कैमरे की सही से ग्राफिक्स आ नहीं रहे, पर मैं जल्दी वीडियो क्वालिटी और कंटेंट अच्छा हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपने काफ़ी अनबॉक्सिंग देखे होंगे जैसी है। थोड़ी पैकिंग बेकार हुई क्योंकि मैंने इसे सही से निकाला नहीं है। चलिए अपना PS4 स्लिम अनबॉक्स करते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से वैसे सोनी कंपनी ने इसे पैक करा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा है PS4 स्लिम। PS4 स्लिम में काफ़ी अंतर है। स्लिम थोड़ा कूल है PS4 से। इधर 2 बटन दिए हुए हैं। पहला है राइट साइड में आपका पावर बटन और लेफ्ट साइड में CD इन और आउट बटन। अब हम पीछे की जानकारी देख लेते हैं। ये हमारी पावर केबल के लिए पावर केबल हमें यहाँ लगानी है। ये हमारा पेन ड्राइव के लिए है, ये हमारा HDMI है और ये हमारी लैन के लिए है। देखते हैं हमें टोटल चीज़ें क्या क्या मिली है इसके अंदर। एक हमें मिली है एक लैन केबल, एक HDMI केबल, PS4 स्लिम, एक कंट्रोलर, हेडसेट, बुकलेट और इंस्ट्रक्शन, और एक चीज़ और है जो मैंने आपको दिखाई नहीं, वो है USB केबल। USB केबल आप अपने PS4 कंट्रोलर को चार्ज करने के लिए यूज़ करेंगे, जो आप अपने नॉर्मली PS4 स्लिम से भी चार्ज कर सकते हैं अगर ये ऑन हो तो, वरना ये चार्जर से भी चार्ज हो सकता है। ये PS4 के अंदर ही प्रोवाइडेड होगी। और अगर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा एसेसरीज चाहिए हो जैसे PS4 का कंट्रोलर या फिर और डाटा केबल like this for charging PS4 Slim, you can contact me or give a comment to the our channel.